नमस्कार। और एक नए फ्रेश वीडियो के साथ आपसे स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल फास्ट पोस्ट में। दोस्तों, आपके फ़ोन में जो भी रिंगटोन्स हैं, अगर आप उन रिंगटोन से बोर हो चुके हो, मैं आप सभी को इस वीडियो में एक ऐसे रिंगटोन एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा। उस रिंगटोन एप्लीकेशन के अंदर आपको हज़ारों लाखों डिफरेंट और यूनिक रिंगटोन्स मिलेंगे। और यकीन मानिए, जब आप उन रिंगटोन को फ़ोन के रिंगटोन में सेट करोगे और आपके फ़ोन में कॉल्स आएंगे या फिर नोटिफिकेशंस आएंगे, आपके दोस्त आपके फ़ोन के रिंगटोन और नोटिफिकेशन टोन को सुनकर ज़रूर से चौंक जाएंगे और आपसे ज़रूर ये पूछेंगे, भाई ये तूने रिंगटोन कहाँ से लाया, चल हमें बता। अगर आपको जानना है वो कौन सा रिंगटोन एप्लीकेशन है, कहाँ से एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और कैसे रिंगटोन को फ़ोन में सेट करना है, नोटिफिकेशन में सेट करना है, इसके लिए ज़रूर वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए, ताकि आपको सारी बातें समझ में आए और आप फ़ोन रिंगटोन में एक डिफरेंट और यूनिक रिंगटोन सेट कर सको। चलिए, हम ज़्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ज़रूर से वीडियो को लाइक कर दीजिए। और जिन्होंने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे देखिए लाल रंग में सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और साइड में देखिए एक छोटा सा घंटी आइकॉन है, घंटी आइकॉन को दबा के इसे ऑल पे सेट कर दीजिए। फिर वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में आइए और यहाँ पर एक छोटा सा कमेंट कीजिए, बेस्ट रिंगटोन्स। दोस्तों, ये कमेंट ज़रूर से करना, ये कंप्लीटली फ्री होता है। दोस्तों, फ़ोन में ज़बरदस्त कॉल रिंगटोन और नोटिफिकेशन ट्यून सेट करने के लिए एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। और एप्लीकेशन लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन दिया, वहाँ से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना। और आप मेरे लिंक से ही एप्लीकेशन को डाउनलोड करना, ताकि आप सही एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सको। और ये सेम इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए, फिर यहाँ पर टैप टू कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कीजिए और आपको ये सेम इंटरफेस देखने को मिलेगा। ऊपर आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे, रिंगटोन्स एंड वॉलपेपर। वॉलपेपर के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको ज़बरदस्त वॉलपेपर्स मिलेंगे। जो भी वॉलपेपर यहाँ पर आपको पसंद आए, बस यहाँ पर वॉलपेपर के ऊपर क्लिक कीजिए और इसे फ़ोन में ऐसे वॉलपेपर सेट करने के लिए सेट ऐसे वॉलपेपर के ऊपर क्लिक कीजिए और ये सेट हो जाएगा। देन यहाँ पर नीचे देखिए डिफरेंट ऑप्शंस हैं। यहाँ पर कैटेगरी के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर डिफरेंट कैटेगरी से आप रिंगटोन यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। सो यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है पॉपुलर, पॉपुलर के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको डिफरेंट यूनिक रिंगटोन्स मिलेंगे। और यहाँ पर क्लिक करके ये रिंगटोन आप प्ले करके सुन सकते हो। पर मैं आपको किसी भी कैटेगरी से रिंगटोन प्ले करके नहीं सुना सकता, चैनल पे कॉपीराइट इशू हो जाएगा। जो भी रिंगटोन यहाँ पर आपको पसंद आए, बस यहाँ पर ये एरो मार्क के ऊपर क्लिक कीजिए, फिर इसे रिंगटोन के ऊपर क्लिक करके ये आप फ़ोन के रिंगटोन में सेट कर सकती हो। किसी स्पेसिफिक कॉन्टैक्ट में इसे सेट कर सकती हो, नोटिफिकेशन में सेट कर सकती हो, अलार्म में सेट कर सकती हो, एज ए विजिट आप सेट कर सकते हो। बस आपको यहाँ पर सेट के ऊपर क्लिक करना है। तो इस तरीके से बहुत डिफरेंट और यूनिक रिंगटोन्स को आप फ़ोन के कॉल रिंगटोन नोटिफिकेशन में सेट कर पाओगे। मैं आशा करता हूँ आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा, वीडियो के नीचे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।